हेलो गाइस, वेलकम बैक टू एपेक्स पायरोक्राफ्ट। आज की वीडियो हमारे पास एक बहुत ही स्पेशल फाउंटेन जो कि जोकर ब्रांड की तरफ से आ जाता है पिकॉक फेदर नाम से। इसके अंदर हमें पूरे 3 व्यूज देखने को मिल जाते हैं अलग अलग साइड्स पे। इसकी पैकेजिंग तो काफी ज्यादा प्यारी देखने को मिल रही है, तो चलो इसको देखते हैं टेस्ट करके कैसी परफॉर्मेंस देता है और कैसा इसमें कलरिंग इफेक्ट निकल कर आता है। तो चलो देखते हैं। जिसमें हमें मल्टी कलर्स देखने को मिल रहे थे। ये सच में काफी ज्यादा प्यारा था। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।